हेलो दोस्तों, कैसे हो आप। उम्मीद करता हूँ आप सभी अच्छे होंगे। दोस्तों, आज हमारे पास आया है सोनी कंपनी का एलईडी, जिसके अंदर साउंड की प्रॉब्लम है। कस्टमर हमारे पास लेके आए हैं, किसी के पास से उठा करके इसको ये बोल रहे हैं कि इसकी आईसी नहीं मिल रही। तो दोस्तों, हमने इसमें ना एक साउंड का मॉड्यूल अप्लाई किया है और ज़बरदस्त साउंड आ रही है। अब 100% ओरिजिनल की तरह वर्क कर रहा है। ये कोई भी दिक्कत परेशानी नहीं आ रही है। वीसीसी वोल्ट हमने इसकी यूएसबी के पॉइंट से दी है इसको। बहुत ही परफेक्टली वर्क कर रहा है। साउंड बिल्कुल ओरिजिनल की तरह आ रही है। ऐसी ही नॉलेजफुल वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। थैंक यू फॉर वॉचिंग। देखो दोस्तों, साउंड कितनी परफेक्टली वर्क कर रही है। रिमोट कंट्रोल से वॉल्यूम अप डाउन भी हो रही है। बहुत ही परफेक्टली सेट चल रहा है।